بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثاني والعشرون يعني 22वां سبق عدد معدود کی بحث پیچھے ہو چکی ہے آج کا نیا سبق ہے 22वां سبق یہ منصرف اور غیر منصرف کے بارے میں رہے گا تو ایک سبق پڑھ لیتے ہیں ایک صفحہ اس کے بعد پھر منصرف اور غیر منصرف سمجھاتا ہوں पहला है हामिदुन तबीबुन जी चलिए पढ़िए हामिदुन तबीबुन जी ज़ौजतुहु मुदर्रिसतुन इस्मुहा आमिनतु जी हामिदुन लहु अरबअतु अबनाइन हां जी देखिए यहां पर हामिदुन लहु अरबअतु अबनाइन अरबातु अबना इन यहाँ पर ये अदद मादूद हो गया अब यहाँ पर कायदा तो समझ में आ ही रहा होगा कि तीन से लेकर नौ तक मुखालिफ होता है मादूद जमा और मजरूर होता है जी हमजतु व उस्मानु व अहमदु व इब्राहीम जी अहमदु व हमजतु तालिबान अहमदु तालिबुन मुज्तहिदुन व हमजतु तालिबुन कसलान जी قال يوسف عندي خمسة أقلام هذا قلم أحمر وهذا قلم أزرق وهذا قلم أخضر وهذا قلم أسود وهذا قلم أصفر جي جلي فجان بھائی قالت زينب جی اندی منا لیل کثیرت هذا ابيض ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے نا جی ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے جی وهذا اصفر وهذا احمر وهذا ازرق ازرق وهذا اخضر جی قالت لا فاطمه مفتاح الغرفة مفتاح السيارة قال سفيان في بلدنا مساجد ومدارس كثيرة وصناديق قليلة أهؤلاء أطباء لا هم مدرسون وهم علماء جی اب دیکھیے یہاں پر پورے سبق میں دو طرح سے اسماء آپ کو نظر آ رہے ہوں گے جی ایک تو ہے حامدن ہے نا اس پر ضمہ کی تنوین ہے جی طبیبن اس پر بھی ضمہ کی تنوین ہے زوجتہو مدرستن مدرستن بھی ویسے ہے ضمہ کی تنوین زوجتہو زوجہ یہاں پر ضمہ کی تنوین نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے کیونکہ مضاف بن رہا ہے زوجتو مضاف وہ مضاف بن رہا ہے نا بغیر مضاف بنے بھی کچھ اسماء ایسے آئے ہیں کہ جہاں پر تنوین نہیں ہے جیسے حمزتو عثمانو احمدو ابراہیمو ایسے ہی پورے سبق میں بہت سارے ہیں احمرو ازرقو اخضرو یہ سب بھی اسی میں سے ہے منادیلو مفاتیحو مساجد و مدارس و فنادق و اور اطباء علماء یہ سب کے سب ایسے اسماء ہیں کہ جن پر تنوین نہیں آئی ہے ایسے اسماء کو ہم غیر منصرف کہتے ہیں اسم کی گویا دو قسمیں ہو گئیں ایک منصرف اور دوسری قسم غیر منصرف اسم کی دو قسمیں ایک منصرف اور دوسری
غير مصرف. حامد طبيب مدرسة أقلام مفتاح قليلة كبار. يعني جن پر تنوین آ رہی ہے وہ منصرف ہو گئے اور جن پر تنوین نہیں آتی ہے وہ غیر منصرف ہے. جن پر تنوین آ رہی ہے وہ تنوین آ رہی ہے وہ منصرف ہے. جن پر تنوین نہیں آتی ہے وہ غیر منصرف ہیں. غیر منصرف غیر منصرف صرف میں داخل ہیں اور جو صرف سے ہاں جن میں تصرف ہوتا ہے نا وہ ہمارے اختیار میں ہوتے ہیں. حالات رف میں آئیں تو ان کو ہم رف کا اعراب دے دیں. الف لام داخل ہیں تو تنوین دے دیں ہے نا. قلم الف لام داخل ہیں تو ہم نے تنوین دے دیا. الف لام اگر داخل کر دیا تو القلم کر دیا. اور ایسے ہی قلمن ہم نے کر لیا. ضرورت پیش آئی اس کو بنانا تھا آبجیکٹ تو ہم نے قلمن کر لیا. حروف جارہ داخل ہو رہے تو ہم نے قلمن کر لیا. وہاں پر ہمارا پورا کنٹرول ہے نا ہمارے حساب سے ہو جا رہے ہیں وہ. تو ایسے اسماء کو ہم بولتے ہیں کہ یہ منصرف ہیں. وہ اسماء کہ جن پر تنوین نہیں آتی کسرہ بھی نہیں آتا وہ اسماء غیر منصرف ہوتے ہیں. وہ اپنی حالت میں ویسے بات ہاں نہیں وہ تنوین ان پر نہیں آتی ہے اور جہاں کسرہ لانا ہوتا ہے وہاں کسرہ کے بجائے فتحہ دے دیتے ہیں. پیش ضمہ کا ایک تو ضمہ آتا ہے تنوین نہیں آتی ہے. جیسے ابراہیمو من نہیں ہے ابراہیمو ہے. ابراہیمو حالت رفع میں ابراہیمہ حالت نصب میں جیسے زیدن ہے زیدن ہے. زیدن حالت رفع میں زیدن حالت نصب میں اور زیدن حالت جر میں ہو گیا. تو کہتے ہیں کہ ابراہیمو یہ حالت رفع میں ہے ابراہیمہ حالت نصب میں ہے اور پھر حالت جر میں کرنا ہوگا تو بھی ابراہیمہ ہی ہوگا. ابراہیمہ یعنی ان پر کسرہ کو ہم نہیں لا سکتے. کسرہ کی جگہ پر ہم فتحہ لے کر کے آئیں گے. تو ایسے اسماء کو ہم کہتے ہیں یہ غیر منصرف ہیں. گویا کہ غیر منصرف اسماء پر تنوین نہیں آتی اور کسرہ بھی نہیں آتا. کسرہ کی بجائے اس کی جگہ پر فتحہ آتا ہے. فتحہ چونکہ اخف الحرکات ہے تمام حرکتوں میں سب سے خفیف ہے ہلکا ہے اس لیے ہم جہاں پر بھی ایسی کوئی ضرورت پیش آتی ہے تو ہم فتحہ دے ڈالتے ہیں. تو کسرہ کی جگہ پر ہم نے فتحہ دے دیا. تو منصرف کسے کہتے ہیں غیر منصرف کسے کہتے ہیں یہ بات تھوڑی سمجھ میں آئی ہوگی. وہ اسماء جن پر تنوین نہیں آتی اور کسرہ بھی نہیں آتا ہاں ان کو ہم غیر منصرف کہتے ہیں. غیر منصرف کے علاوہ جتنے بھی رہیں گے سب منصرف رہیں گے. اب کہتے ہیں غیر منصرف اسماء کسے کہتے ہیں. ہم کیسے پہچانیں گے یہ غیر منصرف ہے کیسے پہچانیں گے یہ منصرف ہے. تو جر میں ان کے اوپر ہاں ہاں حالات جر میں جب دینا ہوگا یعنی ان کو جب مجرور کرنا ہوگا تو مجرور نہیں ہوتے ہیں ہے نا. اپنا سر وہ ہمیشہ اوپر ہی رکھتے ہیں. کسرہ کے بجائے وہ فتحہ قبول کر لیتے ہیں لیکن کسرہ قبول نہیں کرتے. تو کہتے ہیں کیسے ہم سمجھیں گے کیسے پہچانیں گے کہ کون سا اسم منصرف ہے اور کون سا اسم غیر منصرف ہے. تو جب بھی ہے نا پہچان کرنی ہو تو جو مختصر ہوتا ہے اس کو بیان کر دیا جاتا ہے. جو مختصر رہتا ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ اس کو سمجھ لو ایسا اگر ہے تو یہ ایسا نہیں ہے تو باقی سب وہ ہو گیا. جیسے بتایا گیا تھا مذکر اور مؤنث کے سلسلے میں بتایا گیا تھا ہے نا کہ سارے کے سارے اسماء کو ہم مذکر مان لیتے ہیں سوائے چند کے. وہ چند کون کون ہیں ایسا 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 رہے تو یہ مؤنث. تو مختصر والا ہم نے جان لیا ایک کو پہچان لیا دوسرا خود ہی کلیئر ہو جاتا ہے. آخر میں گولتا ہے آخر میں علی موجودہ ہے علی مقصورہ ہے نا عورتوں کے نام ہوں ملکوں شہروں قبیلوں کے نام ہوں یہ ایسا ایسا اگر ہے تو یہ مؤنث گویا ایسا نہیں ہے تو پھر وہ مذکر. تو یہاں پر بھی ہم یہ مان کے چلتے ہیں کہ سارے کے سارے اسماء منصرف ہیں سوائے ان اسماء کے جن کی علامتیں ابھی بتائی جائیں گی کہ اگر ایسا ایسا رہے گا تو وہ غیر منصرف ایسا نہیں ہے تو بقیہ سب منصرف. تو کہتے ہیں کہ کوئی بھی اسم
गैर मुशरिफ कैसे होता है, कैसे पहचानते हैं कि ये गैर मुशरिफ है? गैर मुशरिफ होने के लिए कहीं पर एक वजह होती है और कहीं पर दो वजहें होती हैं। तो पहले एक वजह वाला हम बयान कर लेते हैं। ऐसा कोई इस्म कि जो अलिफ ममदूदा पर ख़त्म हो रहा हो वो गैर मुशरिफ है। कहते हैं कि ऐसा इस्म जो एक ही वजह से गैर मुशरिफ बन जाता है, अल ममनू मिन सरफ यानी गैर मुशरिफ, है ना। ऐसा कोई इस्म जो महज एक वजह से ही गैर मुशरिफ बन जाता है, तो उसमें से नंबर एक अल इस्मुल मख्तूम, ऐसा इस्म जो ख़त्म किया गया हो अलिफ ममदूदा पर, ऐसा इस्म जो अलिफ ममदूदा पर ख़त्म हो वो इस्म, बस अलिफ ममदूदा होना ही उसके लिए काफ़ी है कि वो गैर मुशरिफ है। अलिफ ममदूदा क्या है? ये हो गया, है ना। अलिफ ममदूदा पर कोई इस्म ख़त्म हो रहा है तो वो एक ही वजह से वो गैर मुशरिफ बन गया। मैंने बताया कि इस्म गैर मुशरिफ हो जाता है कहीं पर एक ही वजह से और कहीं पर दो वजहों से। तो एक ही वजह से गैर मुशरिफ कौन कौन बनते हैं, उनमें से एक ये है अल इस्मुल मख्तूम बि अलिफ तानिसी अल ममदूदा, ऐसा इस्म जो अलिफ ममदूदा पर ख़त्म होने की वजह से गैर मुशरिफ बन रहा है। नंबर दो ये है, ऐसा कोई इस्म जो अलिफ मकसूरा पर ख़त्म हो वो इस्म भी एक ही वजह से गैर मुशरिफ बन जाता है। जो मिसाल पहले के दो कैसे कहाँ पे पहले के दो ये सहराउ हसनाउ, समझ में आ रहा है ना। ऐसा कोई इस्म जो अलिफ ममदूदा पर ख़त्म हो रहा हो वो गैर मुशरिफ, ऐसा कोई इस्म जो अलिफ मकसूरा पर ख़त्म हो रहा हो वो गैर मुशरिफ। दुरो भाई समझ में बात आ रही ना, कुछ टेंशन में दिख रहे नहीं थोड़ा। अच्छा, अल इस्मुल मख्तूम, मख्तूम यानी ख़त्म किया हुआ हो, अल इस्मुल मख्तूम बे अलिफ तानीसी अल ममदूदा, ऐसा इस्म जो अलिफ तानीस ममदूदा पर ख़त्म हो वो एक ही वजह से सिर्फ इस्म पर अलिफ ममदूदा आने की वजह से वो गैर मुशरिफ हो गया। ऐसा कोई इस्म जो अलिफ मकसूरा पर ख़त्म हो रहा हो वो एक ही वजह से गैर मुशरिफ हो गया, जैसे सलमा और कुबरा। अल जमअल्लज़ी अला सीगति मुंतहल जुमूई, अब वो क्या होता है? कहते हैं वह हुआ कुल्लु जमईन जमई तकसीरिन वक़ा बादा अलिफ तकसीर ही हरफानी औ सलासतु आरफिन औ सतुहा साकिन। क्या वो समझ में आ रहा है ना? ये नहीं समझ में आया। जमा बर अंदाज फ़ालिलु या फ़ालिलु या फ़ालिलु, जैसे इसमें है तो उसका वाहिद भी आता है जमा भी आता है। तो जमा के तो बहुत सारे अवज़ान हैं, बहुत सारे अंदाज हैं। किताबुन की जमा कुतुबुन, है ना, एक हर्फ कम कर दिया किताबुन में, एक हर्फ कम कर दिया तो कुतुबुन जमा हो गया। वो कलमुन है तो इसमें आगे बढ़ा दिया, बीच में बढ़ा दिया, अकलामुन जमा हो गया ये। हाँ, तो कहीं पर कुछ कम करके कहीं पर कुछ बढ़ा करके जमा कर दिया। जमा मुख्तसर किसे कहते हैं? जिसमें वाहिद का वज़न अपनी जगह पर बाकी ना रहे, कुछ हरूफ कम कर ले जाते हैं, कुछ हरूफ बढ़ा दिए जाते हैं, और नहीं तो कभी महज हरकात की तब्दीली से जमा बना ले जाते हैं। जैसे मैंने एक मिसाल दी अभी, किताबुन माने किताब वाहिद है ये एक किताब, इसकी जमा कुतुबुन, बीच से एक हर्फ को निकाल दिया, जमा बना दिया। रजुलुन के माने आदमी यानी एक आदमी, यहाँ पर एक अलिफ बढ़ा दिया, रिजालुन जमा हो गया। वो कहीं कमी है तो कहीं ज़्यादती है। कहते हैं इसके अलावा जमा मुकस्सर बनाते हैं, कहीं पर कमी ज़्यादती नहीं करते बल्कि सिर्फ एराब को चेंज कर देते हैं। जैसे असदुन के माने शेर, इसकी जमा आती है ओसुदुन, वो जमा हो गया, कमी बेशी नहीं किए, महज हरकात को चेंज कर दिए तो वो जमा है। तो अब कहते हैं यहाँ पर अपने सबक में आज के,
कि वह जमा, अब हमने देखा एक एक जमा क्या है, कलामुल की जमा अकलाम, तो हम लेकर क्या है उसको देखिए, कलामुल की जमा अकलामुन, ये किस वजन पे है, किस अंदाज पे है, अफ़आलुन के अंदाज पर। रजुलुन की जमा रिजालुन, ये फ़िआलुन के वजन पर है। तो कहते हैं कि वाहिद की यानी जमा मुकसर, वह जमा मुकसर या वाहिद की वह जमा जो फ़ालिलु या फ़ालिलु के अंदाज पर हो तो वो भी गैर मुसरिफ। एक बात समझ आई, इतना जो मैंने बताया यहाँ पर इसका खुलासा यही है, थोड़ी सी इसमें मज़ीद वजाहत है लेकिन मुख्तसर में समझें कि जमा बर अंदाज फ़ालिलु हो या फ़ालिलु हो तो वो गैर मुसरिफ होता है। इस्म गैर मुसरिफ होता है तो उसके वजूहात में से हैं कि कभी एक ही कोई वजह होती है तो भी गैर मुसरिफ हो जाता है, और कुछ असमा ऐसे होते हैं कि वहाँ पर दो वजहें ज़रूरी हैं। यहाँ पर एक ही वजह, लिल्लतिन वाहिदतिन, एक ही वजह से ये असमा गैर मुसरिफ होते हैं। वो वजह क्या है, किसी भी इस्म के आखिर में अलिफ ममदूदा हो तो वो इस्म गैर मुसरिफ हो गया, इस्म के आखिर में अलिफ मकसूरा हो तो वो इस्म गैर मुसरिफ हो गया। ऐसा इस्म जो फ़ालिलु या फ़ालिलु के अंदाज पर जमा हो, है ना, ऐसा इस्म जो फ़ालिलु या फ़ालिलु के अंदाज पर हो, जैसे मसाजिदु, मसाजिदु फ़ालिलु, अच्छा उसके बाद फ़ालिलु मसाबिहु, ये आया उसी अंदाज पे है, फ़ालिलु मसाजिदु फ़ालिलु मसाबिहु, है ना, मस्जिद की जमा मसाजिदु, मस्जिदुन के माने एक मस्जिद, जमा मसाजिदु, मिसबाहुन के माने चराग, एक चराग, जमा मसाबिहु। कहते हैं वह जमा जो फ़ालिलु और फ़ालिलु के अंदाज पर हो, उसके तर्ज पर हो, तो उस जमा को हम बोलते हैं कि ये गैर मुसरिफ है। चले अब्दुल भाई, वज़न नहीं बोलेंगे, है ना, वज़न नहीं बोलेंगे, बहुत सारी किताबों में वज़न लिखा हुआ मिल जाता है, जबकि वो सही नहीं होता है। क्यों नहीं सही होता है, मैंने बताया था पिछली बार भी, ये फा है ना, है ना, फा आ ली लू, है ना, वजन करने के लिए जो हमको पैमाना दिया गया है ना, जो बांट दिया गया है वो क्या है, फा आयन, है ना, और ये लाम। अब अगर वजन बोलते हैं कि मतलब क्या, एक किलो हमने इधर रखा बांट, तो जो उधर सामान रखते हैं वो भी एक किलो होना चाहिए, तब कहेंगे वजन बराबर है। मसाजिदु, ये हो गया मीम, है ना, इसमें ये फा कलिमा, ऐन कलिमा और लाम कलिमा, मसाजिदु में फा कलिमा कौन सा है, मीम नहीं है, सजदा, सजदा के माने उसने सजदा किया, सुजूदुन के माने सजदा करना, है ना, इसमें असल कौन है, सीन जीम और दाल, ये असल है, ये असली मादा है। तो कहते हैं कि असली मादा ये है और यहाँ पर असली मादा फा कलिमा, ऐन कलिमा, लाम कलिमा है। तो अगर हम वज़न बोलते हैं तो जैसे यहाँ पर मसाजिदु है तो यहाँ पर मफाइलु होना चाहिए था, अगर इसको हम मफाइलु बोलते, है ना, मफाइलु बोलते तो हम उसको वज़न बोल सकते, फ़ाकलिमा ये सीन, ये फ़ाकलिमा बराबर मीम, इसको छोड़ दिया मीम, इसको छोड़ दिया मीम, फ़ाकलिमा की जगह पर सीन, सीन पहला आ गया, दूसरा, ये तीसरा, अच्छा इस अलिफ को हमने छोड़ दिया, ये भी अलिफ छोड़ दिया, ऐन कलिमा जीम को ले लिया, जैसा कि यहाँ पर ऐन कलिमा जीम है, लाम कलिमा दाल को ले लिया, जैसे लाम कलिमा यहाँ पर दाल है, फा ऐन लाम, है ना, एक दो तीन, ऐसे ही मीम को छोड़ दिया, बस समझे ना, वज़न कहने का मतलब ये है कि मसाजिदु ये मफाइलों के अंदाज पे आना चाहिए, तो वज़न नहीं कहेंगे, अंदाज कहेंगे या तर्ज कहेंगे, उसी तर्ज पर आए। तर्ज से मुराद क्या हो गया, अब हमने जब तर्ज कहा तो तर्ज का मतलब ये कि हम मादा नहीं देखेंगे कि फ़ा कलिमा है कि ऐन कलिमा क्या है, ये देखेंगे फ़ा कलिमा मफ्तू है, ऐन कलिमा मफ्तू है,
फाकल पहला वाला जो है ये पहला मफ्तू है, फिर दूसरा मफ्तू है, ऐसे यहाँ पर भी पहला मफ्तू है, दूसरा मफ्तू है, फिर अलिफ है, फिर उसके बाद वाला मकसूर है तो यहाँ पर भी जीम मकसूर है, उसके बाद लाम वाला मज़मूम है तो यहाँ पर जी दाल मज़मूम है, यानी उसी ढंग से आया है। फ़ा मसा लिलू जिदु, तरस पर आया, उसी तरस पर आया है। तो कहते हैं कि वह जमा जो फ़ा लिलू या फ़ा लिलू के अंदाज पर आए तो वह जमा गैर मुशरिफ। अब यहाँ पर कहते हैं, इसको समझ लें, अलजमोल्लज़ी अला सीगती मुंतहल जुमुई, जमा जो मुंतहल जुमू के सेगा पर हो, यानी यही। और वो क्या है, कहते हैं वह हुआ कुल्लु जमी जमी तकसीरिन, और वह हर जमा मुकस्सर, वह हर जमा मुकस्सर, वक़ा बादा अलिफ़ तकसीरी ही, कि जिसके अलिफ़ तकसीर के बाद वाक़े हों दो हर्फ, है ना, ये अलिफ जो है ये है ना, इसके बाद दो हर्फ वाक़े हों, अव सलासतु अहरुफिन, या तीन हर्फ वाक़े हों लाम या लाम, है ना। यहाँ पर मुकस्सर किसने बना दिया, अलिफ से शुरू हो गया, फा अपनी जगह पर है, ऐन अपनी अपनी जगह पर, तरतीब में तरतीब क्या है, फा ऐन और लाम में तरतीब है, फा अपनी जगह पर है, ऐन अपनी जगह पर है, यहीं पर सबसे पहले शुरुआत हो गई है मुकस्सर होने की, फा ये इजाफा हो गया, ये इजाफा अलिफ यहीं से इजाफा हो गया। तो कहते हैं कि इस अलिफ इजाफा के बाद जो अलिफ उस जमा को तोड़ रहा है, मुकस्सर बना रहा है, यानी फा और ऐन के बाद ये जो अलिफ है, यहाँ पर फा ऐन के बाद जो अलिफ है, इसी अलिफ से मुकस्सर होने की शुरुआत हो रही है। तो कहते हैं कि अलिफ तकसीर के बाद दो हर्फ वाक़े हों, ये लाम और ये लाम, औ सलासतु अहरुफिन, या फिर तीन हर्फ वाक़े हों लाम या लाम, तीन हो गए, औसतुहा साकिनुन, इन तीन हूँ तो उन तीनों में से बीच वाला साकिन हो, बात समझ आई ना, नहीं समझे, हाँ ना, लिख भी लीजिए, समझ में ना आए हो तो पूछ लीजिए, फिर भी भूल सकते हैं, फिर दोबारा भी पूछ लीजिएगा, अभी लिख के किसमें, उर्दू में डिक्टेट करेंगे, वह जमा ये तो मैंने लिख दिया है पर ना, जमा बंदा अंदाज फालिलो फालिलो, या फिर भी लिख ले, वह जमा जो मुंतहल जुमू के सेगा पर हो, मुंतहल जुमू के सेगा पर हो, उसके बाद लिखिए हर वो जमा मुकस्सर, हर वो जमा मुकस्सर कि जिसमें अलिफ तकसीर के बाद दो हर्फ आए हों या तीन हर्फ आए हों, इस शर्त पर कि बीच वाला साकिन हो। अब अगर तीन हर्फ आ रहे हैं और बीच वाला साकिन नहीं है तो भी मसला है, वो एक शर्त है। जमा मुकस्सर यानी इस तरह का जमा हो, इस तरह की जमा कि जिसमें अलिफ तकसीर के बाद दो हर्फ बढ़ाए गए हों, या अगर तीन हर्फ बढ़ाए जाते हैं तो उन तीनों में से बीच वाला साकिन हो, जैसे मसाबीहु, मीम स्वाद अलिफ है ना, अलिफ तकसीर के बाद बा या और हा है, पहले वाले में मसाजिदु, मीम सीन के बाद अलिफ तकसीर है, अलिफ तकसीर क्यों है, क्यों बोलते उसको, कि वहीं से तकसीर की शुरुआत हो गई है। तो अब कहते हैं अलिफ तकसीर के बाद दो ही हर्फ है, जीम और दाल, वहाँ पर कोई शर्त नहीं है, अलिफ तकसीर के बाद दो हर्फ आए हूँ वो जो वो गैर मुशरिफ हो गया। कहते हैं अलिफ तकसीर के बाद अगर तीन हर्फ आते हूँ तो बीच वाला साकिन होना चाहिए, अगर बीच वाला साकिन नहीं है तो फिर वहाँ पर भी मसला है, यानी तीन में का बीच वाला, हाँ अगर तीन आते हूँ तो तीन में से बीच वाला साकिन होना चाहिए। ये तफसील हो गई, और अगर शॉर्टकट में समझना चाहें तो जमा बर अंदाज या जमा है ना उस तर्ज पर फ़ालिलो या फ़ालिलो के तर्ज पर आए तो वो गैर मुशरिफ हो जाता है। अब मफातीह को देख लें, मीम फा के बाद अलिफ तकसीर,
अलिफ़ तकसीर के बाद तीन हर्फ आ गए तो तीन हर्फ आए थे बीच वाला साकिन। अब ये रही है ना तीन किस्में जो बताई हमने, वो कोई भी इस्म गैर मुसरिफ होता है सिर्फ एक वजह पाकर के भी, एक वजह आई वो गैर मुसरिफ हो गया। हमने पहचान लिया एक वजह से कि गैर मुसरिफ है, कैसे पहचाना हमने, कोई भी इस्म है उसके आखिर में अलिफ ममदूदा है, हमने समझ लिया कि यह इस्म गैर मुसरिफ है। कोई भी इस्म आए उसके आखिर में अलिफ मकसूरा है ना मुअन्नस के लिए, है ना मुअन्नस के लिए तो वो भी गैर मुसरिफ है। अलिफ ममदूदा आए मुअन्नस के लिए वो भी गैर मुसरिफ है। मुअन्नस इसलिए कह रहा हूँ कि आप कहेंगे अम्बिया है ना, अम्बिया की मिसाल देंगे आप जी। तो वहाँ पर अम्बिया तो मुअन्नस के तो है नहीं, तो इसलिए लिखा हुआ है अलिफ़ तानीसिल ममदूदती, अलिफ तानीस ममदूदा अगर इजाफा हो तो वो इस्म गैर मुसरिफ हो जाता है, अलिफ मकसूरा हो तो वहाँ पर भी वो इस्म गैर मुसरिफ हो जाता है, जमा बर अंदाज फ़ा लीलो या फ़ा लीलो हो तो भी वो इस्म गैर मुसरिफ हो जाता है। वह हुआ कुल्लो जमी तकसीरिन, हर वो जमा मुकसर, अभी लिखवाया तो मैंने उर्दू में, हर वो जमा मुकसर वक़ा बाद बाद अलिफ तकसीर ही कि जिसमें अलिफ तकसीर के बाद वाक़ हूँ हरफानी दो हर्फ, औ सलासतु अहरफिन या तीन हर्फ, औ सतुहा साकिनुन कि जिसका बीच वाला साकिन। हाँ अब उसके बाद कहते हैं अलमनू मिन सरफी लिल्लतैनी, यहाँ पर एक वजह पाई गई और एक वजह के मिलते वो गैर मुसरिफ ठहरा। अब आगे जो बातें बताई जाएंगी वो गैर मुसरिफ होंगे तो वहाँ कम से कम दो चीज़ें पाई जानी ज़रूरी हैं, दो शर्तें कहते हैं। उसमें से नंबर एक अलम है, उसकी दो किस्में हैं, नंबर एक अलम और नंबर दो सिफत। अलमनू मिन सरफी लिल्लतैन, अब इसकी कह रहे हैं कि यहाँ पर इसकी दो शक्लें हैं। नंबर एक, एक तो आपने समझ लिया कि अगर कोई इस्म है जिसमें फला फला वजह पाई जाती थी वही एक ही वजह पाई जाती है तो भी गैर मुसरिफ होगा। उसमें से नंबर एक इस्म के आखिर में अलिफ ममदूदा बराए तानीस हो, इस्म के आखिर में अली मकसूरा बराए तानीस हो, या कोई जमा हो जो फ़ालिलो या फ़ालिलो के अंदाज पर हो, उतना एक एक ही वजह ही पाना काफ़ी हो गया उसको गैर मुसरिफ बनने के लिए। अब उसके बाद पढ़ रहे हैं आज अभी, यानी अब उसके बाद वाला क्या है, अब कोई भी इस्म एक वजह वाला नहीं है, एक वजह से गैर मुसरिफ बनने वाले असमा वो हो चुके वही तीनों किस्में हैं। अब यहाँ पर दो वजहों का पाया जाना ज़रूरी है, इसकी भी दो किस्में हैं, ये भी दो तरह के होते हैं, उसमें से नंबर एक अलम और नंबर दो सिफत। नंबर एक अलम और नंबर दो सिफत। अब कहते हैं अल अलमियतु व माहा वाहिद मिन सितत अशिया, अलम समझ रहे होंगे ना, अलम है ना जो किसी का मखसूस नाम हो जी। मारफा की किस्मों में से जो पहली किस्म है वो अलम है, तो कहते हैं कि अलम हो और छह चीज़ों में से कोई एक चीज़ वहाँ पर पाई जाती हो, दो शर्तें। नंबर एक शर्त क्या है, अलम होना। नंबर दो, अलम के साथ में जो छह चीज़ें बताई जाने वाली हैं उनमें से कोई एक भी पाई जाए, दो शर्तें पाई जाएंगी, दो चीज़ें पाई जाएंगी तब जा कर के वो अलम बनेगा। जैदुन ये अलम है, जैद क्या है, अलम, लेकिन जैदुन तनवीन भी आ रही है, जैदन यहाँ पर भी तनवीन आई, जैदिन कसरा भी आ गया, जबकि गैर मुसरिफ पर तनवीन नहीं आती और गैर मुसरिफ पर कसरा भी नहीं आता। हम देख रहे हैं जैदुन जैदन जैदिन तीनों है, खालिदुन खालिदन खालिदन तीनों है, वो गैर मुसरिफ नहीं है। अलम तो है लेकिन इसके साथ ही में जो एक शर्त और पाई जानी चाहिए वो शर्त नहीं पाई जा रही है। इसके पहले हमने पढ़ा है वहाँ एक ही शर्त से वो गैर मुसरिफ हो रहा था, अलिफ मकसूरा होना, अलिफ ममदूदा होना, जमा बर अंदाज़ फ़ालिलो फ़ालिलो होना,
एक ही शर्त की बिना पर ही वो गैर मुशरिफ करार पाया, लेकिन यहाँ पर अभी दूसरी जो शक्लें हैं वो दो वजहों से वो गैर मुशरिफ होगा। उनमें से नंबर एक क्या है, अलम। अलम होने के साथ साथ में क्या होगा, वो छः में से क्या कोई एक पाया जाएगा तब जाके वो गैर मुशरिफ होगा। नंबर एक अल अलमिया मा तानीस, ये समझ में आया, मातानीस। अलम होना एक तो है ही शर्त, दूसरी शर्त यह है कि अलम होने के साथ में उसके अंदर तानीस भी पाई जाए तब जाकर के वो गैर मुशरिफ होगा। गैर मुशरिफ की जो किस्म है ये दो वजहों से गैर मुशरिफ ये इस्म बनता है। अब यहाँ पर जब चूंकि दो शर्तें पाई जाने वाली हैं, दो वजहें चाहिए, तो उनमें से एक वजह क्या है कि कोई भी इस्म अलम होगा, अलम होने के साथ साथ में वो मुनस भी होगा, तब जाकर के वो इस्म गैर मुशरिफ होगा। अल अलमिया वमाहा वाहिदुम मिन सित्तति अशिया, माहा उसके साथ, अल अलमिया अलम हो व माहा और उसके साथ में वाहिदुम मिन सित्तति अशिया, छः चीज़ों में से कोई एक हो, वाहिदुन कोई एक हो, अलम हो, अलम होने के साथ में छः बातों में से छः चीज़ों में से कोई एक और चीज़ पाई जाए तब जाकर कि वो गैर मुशरिफ हो पाएगा। दो बातें हो गई, अलम होने के साथ साथ अगर कोई इस्म अलम होने के साथ साथ में मुअन्नस है तो वो इस्म गैर मुशरिफ होगा। दो शर्तें पाई गईं, अलम का होना, मुअन्नस का होना। ऐसे ही कोई इस्म ऐसा है जो अलम हो, अल अलमियतु मा ज़ियादतिल अलिफ व नूनी, अलम हो कि जिसमें अलिफ नून का इजाफा किया गया हो आखिर में, जैसे उस्मानु रमज़ानु सहला, ये सहलानु सलमानु, तो ये भी गैर मुशरिफ हो गया। एक शर्त क्या पाई गई, अलम का होना, दूसरी शर्त पाई गई अलिफ नून का ज़्यादा होना, दो शर्तें पाई गईं, ये गैर मुशरिफ हो गया। ऊपर वाले में क्या था, अलम का होना एक शर्त, मुअन्नस का होना दूसरी शर्त, वो गैर मुशरिफ हो गया। वन नूनी अलिफ नून की ज्यादती के साथ, अलम अलिफ नून की ज्यादती के साथ हो, अलिफ नून की ज्यादती के साथ जो भी इस्म आएगा वो गैर मुशरिफ हो। अलिफ नून की ज्यादती भी चाहिए, अलम का होना भी चाहिए, यानी वो अलम भी हो जी। अलिफ नून की ज्यादती हो और अलम भी हो, जैसे अब कहेंगे कि यहाँ पर अभी अलिफ नून ज्यादा है, है ना, अलम नहीं है, अलिफ नून यहाँ पर ज़्यादा ज़रूर है, काफ लाम मीम ये असल है, उस असल में अलिफ नून ज़्यादा ज़रूर है लेकिन अलम नहीं है, तो ये गैर मुशरिफ नहीं हो सकता। इसके मुताबिक तो जितने औरतों के नाम हैं उसमें से कौन सा बचेगा, सिर्फ पहले पहले इल्लत के बुनियाद पर अलम हो और, हाँ तो आएगा ना, सब सब आएगा जी, है कुछ हैं, जैसे हिंद है, हिंदुन हिंदुन, ये हिंदुन मुनसरिफ है, इस पर तनवीन है, ये नाम है, उसकी वजाहत बाद में करता हूँ अभी। हिंदुन ये नाम है ना, बिल्कुल बिल्कुल, मोनस का नाम है लेकिन इस पर तनवीन आती है, ये मुनसरिफ है, तो ये बात समझ में आई। कलामाने में भी अलिफ नून ज़्यादा है लेकिन कलामान अलिफ नहीं है, अलम नहीं है, किसी का नाम नहीं है, इस्म है मगर किसी का नाम नहीं है। तो नंबर दो दसवें में आ गया, अंबिया के ये छः नाम हैं, इन छः नामों के अलावा जो भी नाम आते हैं वो सब के सब गैर मुशरिफ हैं। ये नाम जो हैं इसी वजह से कि अलम के साथ में ये अजमी नहीं है, अलम भी हो अलम के साथ में अजमी का होना भी ज़रूरी है। अल अलमियतु मा वज़्निल फ़िली, ऐसा किसी का नाम जो किसी फ़ेल के वज़न पर हो, जैसे अहमदु, अहमद नाम ज़रूर है, किसी का नाम रख दिया गया अहमद लेकिन ये अफ़ालो के वज़न पर है ना, ऐसा कोई नाम
किसी का नाम रखा गया हो ऐसा कोई आलम जो फेल के वजन पर हो वो भी गैर मुनसरिफ होगा। गोया कि दो शर्तें पाई गईं, एक आलम का होना, दूसरे फेल के वजन पर होना, ये दो शर्तें हो गईं उसको गैर मुनसरिफ होने के लिए। यसरिब, यसरिब ये भी आलम है और ये फेल के वजन पर है। यज़रिबु है ना, मबदरबा से ना, यज़रिबु यसरिबु यज़रिबु मबदरबा से है, फिल मुजारे के वज़न पर है, फिल मुजारे हाँ यज़रिबु फिल मुजारे के वज़न पर यसरिबु है। यसरिबु नाम भी है, कहाँ का नाम है ये, मदीना का नाम था पुराना है ना, तो नाम भी है और फेल के वज़न पर भी है, तो कहते हैं कि भाई ये दो वजहें पाई जा रही हैं यहाँ पर ही गैर मुनसरिफ होगा। तो अब तक की बातें नंबर चार तक समझ में आई जी। पहले के तीन अली मकसूरा बराए तानीस, अली अली ममदूदा बराए तानीस, अली मकसूरा बराए तानीस, जमा बर अंदाज फ़ालीलु या फ़ालीलु हो, या वह जमा उसको वजाहत में वह जमा मुकसर कि जिसमें अलिफ़ तकसीर के बाद दो हर्फ आए हों, या अगर तीन आए हों तो इस शर्त पर कि बीच वाला साकिन हो, है ना, बीच वाला साकिन हो, वो हो गया एक ही वजह से जी। यसरिबु यसा हसा, तीन नुक्ता, ये दो नुक्ता। तो किसी एक वजह से गैर मुनसरिफ होने की जो शक्लें थी वो तीन, उसमें से नंबर एक अलिफ ममदूदा बराए तानीस का इजाफ़ा हो आखिर में, अली मकसूरा बराए तानीस का इजाफ़ा हो आखिर में, जमा बर अंदाज फ़ालीलो या फ़ालीलो हो, या वजाहत के तौर पर हम वो जो बताया हमने कि हर वो जमा मुकसर कि जिसमें अलिफ़ तकसीर के बाद दो हर्फ आए हों, या अगर तीन आए हों तो इस शर्त पर कि बीच वाला साकिन हो, तो वो हो गया, वो तीनों सूरतें हो गईं एक ही वजह के मिलने से भी वो गैर मुनसरिफ हो जाते हैं। अब बात चल रही है दो वजहें चाहिए कम से कम गैर मुनसरिफ होने के लिए, उन दो वजहों में है ना दो शक्लें हो गईं, एक अलम और एक सिफत। अभी अलम की बहस चल रही है, बाद में सिफत की बहस चलेगी, अलम की बहस थोड़ी सी लंबी हो गई, छः है और यहाँ पर ये तीन है। तो अलम होने के साथ साथ में तानीस हो तो वो गैर मुनसरिफ, अलम होने के साथ साथ में अलिफ नून ज़ायद हो तो भी गैर मुनसरिफ, अलम होने के साथ साथ में वो अजमी हो तो भी वो गैर मुनसरिफ, अलम होने के साथ साथ में वो फेल के वज़न पर हो तो भी गैर मुनसरिफ। नंबर चार तक समझ में आया, पहला तीन एक इल्लत की वजह से गैर मुनसरिफ होने वाला वो समझ में आया, दो इल्लत दो वजह पाई जाए है ना तो गैर मुनसरिफ होता है, उसमें से एक शक्ल क्या है अलम होने की, दूसरी शक्ल सिफत होने की। अलम होने के साथ साथ में छह चीज़ों में से कोई एक चीज़ पाई जानी ज़रूरी है, सिफत होने के साथ साथ में तीन चीज़ों में से कोई चीज़ पाई जानी ज़रूरी है, तब जाकर के वो गैर मुनसरिफ होगा। तो अलम के साथ में छह चीज़ें कौन कौन सी हैं, नंबर एक अलम होने के साथ साथ में वो तानीस भी हो तो वो गैर मुनसरिफ हो जाएगा, अलम हो और तानीस हो तो गैर मुनसरिफ हो जाएगा। अलम होने के साथ साथ उसके अंदर अलिफ नून की ज़ाती हो तो भी गैर मुनसरिफ होगा, अलम होने के साथ साथ में वो अलालमी या तो माल उजमती, अलम होने के साथ साथ में वो अजमी भी हो, एक वजह अलम होना दूसरी वजह अजमी होना, तब जाके वो गैर मुनसरिफ होगा। तो मैंने मिसाल में लिखा है इब्राहीम इस्माइल, ये नाम भी हैं और अजमी भी हैं, गैर अरब हैं, तो इनका ये भी हो गया गैर मुनसरिफ। और ब्रैकेट में जो मैंने लिखा मुहम्मदुन सालिहुन सुआइबुन हूदुन नूहुन लोतुन, अलम ज़रूर हैं किसी का नाम है लेकिन ये अजमी नहीं है ये अरबी हैं, इसलिए ये मुनसरिफ रहेंगे, इन पर तनवीन भी आएगी इन पर कसरा भी आएगा। नंबर चार अलालमियतु मा वज़्निल फ़िल, गैर मुनसरिफ होने के लिए जो शर्तें पाई जानी चाहिए उसमें इसे एक शर्त क्या है कि अलम हो और दूसरी शर्त क्या है कि वो फेल के वज़न पर हो जी। जैसे अहमदु ये अफ़अलों के वज़न पर है, अफ्तहु
तो ये नाम भी है किसी का, अहमद किसी का नाम है और फेल का वजन भी पकड़े हुए है, दोनों शर्तें पाई गई तो ये गैर मुशरिफ हो गया। या सरीबू ये भी नाम है किसी जगह का, मदीना का नाम था पहले, है ना, तो नाम भी है और साथ ही साथ ये फेल के वजन पर है, जैसे यज़रिबू फेल मुजारे है उसके वजन पर है। अब उसके बाद दो बचा है, अल अलमियतु मा तरकीबिल मस्जिय, नाम का होना, अलम का होना, अलमी अलम भी हो साथ ही साथ वो तरकीब मस्जिद भी हो, तरकीब मस्जिद कहते हैं कि हर वो इस्म जो हर दो इस्म जो आपस में मिल गए हों और एक नाम हाँ एक मरकब बन गया हो वो उसको बोलते हैं तरकीब मस्जिद। एक हमने पढ़ा है मरकब तौसीफी जी, तो वहाँ पर कुछ वजह है, सिफत बयान की जा रही है तो मरकब तौसीफी है, किसी एक की सिफत बयान की जा रही है और किसी एक के ज़रिए बयान की जा रही है। हमने कहा कि नेक लड़का, तो नेक के ज़रिए से लड़का की सिफत बयान की जा रही है तो हम कहेंगे मरकब तौसीफी है। मरकब इजाफी एक हमने पढ़ा है, तो ऐसा मरकब कि जिसमें एक इस्म की निस्बत दूसरे इस्म से जोड़ दी जाती हो, हमने कहा तालिब इल्म का कलम, कलम की निस्बत तालिब इल्म से जोड़ दी गई है तो वो हो गया मरकब इजाफी, इसको प्रोसेस ही बोलेंगे हम। ये कहते हैं कि ये ऐसा कुछ नहीं है, बस दो नाम दो इस्म आपस में मिल गए, मकसद कुछ नहीं था, मिल गए वो एक नाम बन गया, मुरक्कब हो गया वो, उसको बोलते हैं तरकीब मस्जिद। तो हाजिर और मौत मिल के हजरा मौत बन गया। हाँ, हजरा और मौत मिलकर हजरा मौत हो गया। दो कलिमे आपस में मिले यहाँ तक कि वो एक इस्म हाँ की शक्ल में हो गए तो उसको कहते हैं तरकीब मस्जिद। अलम का भी होना और तरकीब मस्जिद का भी होना, ये दोनों शर्तें पाई गई तो वो हो गया गैर मुशरिफ। कहते हैं अल अलमियतु माल अदली, अलम भी हो और साथ ही साथ में अदल भी हो, है ना, अदल भी उसके अंदर हो, जिसको कन्वर्ट किया गया हो, मॉडिफाई किया गया हो, फेरा गया हो। कहते हैं हाजा फिल आलामिल मुज़क्करतिल लती अला वजनी फ़ुअलु, ये ऐसा कब होता है, मुज़क्कर अलम में होता है अगर वो फ़ुअलु के वज़न पर आए, जैसे मैंने मिसाल में दी है उमरु जुहलु, ये उमरु और ये जुहलु ये दरअसल आमिरुन और जाहिलुन थे, आमिरुन और जाहिलुन ये थे, आमिरुन के माने इबादत करने वाला, जाहिलुन के माने दूर रहने वाला। कौन से जाहिल? जाहिल वो जो लिखा हुआ है ना उमरु, दूर रहने वाला, तो आमिरुन के माने इबादत करने वाला, आमिरुन से उसको बदल करके उमरु कर दिया गया, जाहिलुन से बदल करके जुहलु कर दिया गया। तो कहते हैं कि अलम हो और साथ में उसके अंदर अदल भी पाया जाता हो, उसको मॉडिफाई किया गया हो, है ना, तो ये दो शर्तें पाई गई अगर तो समझ जाए कि वो गैर मुशरिफ।